चेहरे पर तिल का होना बहुत ही शुमाना जाता है लेकिन अगर चेहरे के उपर ज़रूरा से ज्यादा तिल हो जाए तो बहुत ही वद्धे रखते हैं इसलिए अगर आपके चेहरे पर भी ज़रूरा से जादा तिल है तो उन्हें हटाने के लिए आप काफी जद्धो जहत करते होंगे मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे घरेलो उपयोग करके भी आप अपने चेहरे के तिलों को दूर कर सकते हैं टेप नमबर बन है सेव का सिर्का अगर आपके चेहरे पर या फिर बोडी की किसी भी पार्ट पर ज़रूरत से ज़्यादा तिल हैं तो उन्हें हटाने के लिए आप सेव के सिर्के का इस्तेमाल कर सकते हैं रात को सोते समय अपने चेहरे को अच्छे तरीके से साफ कर लें और उसके बाद सेव के सिर्के से अपने चेहरे पर हलके हलके हाथों से मसाज कीजे और ओवर नैट यानि की रात भर इसे ऐसे ही रहने दीजे सुबा उठकर अपने चेहरे को साफ पानी से साफ कर लीजे सकते हैं एक से दू लहसून की कलियों को अच्छे तरीके से कूट कर उसका एक बारी पेस्ट तयार कर दीजे अब इस पेस्ट को अपने चहरे पर तिल वाली जगा पर रख दीजे और उसके ऊपर किसी चीज को चिपका कर उसे ओवरनाइट ऐसे ही रहने दीजे इस परकेरिया को अगर आप लगातार करेंगे तो आपके तिल दूंदले पढ़ने शुरू हो जाएंगे टेप नमबर थ्री है प्याज का रस और नमक प्याज का रस हमारे बालों और सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है इसलिए प्याज के रस और नमक का इस्तेमाल करके भी आप अपने चहरे के अंचाहे तिलों को अपने आप से दूर कर सकते हैं एक प्यास को अच्छे तरीके से चील कर उसे अच्छे तरीके से पेस्ट बना लीजिए और उसका रस निकाल लीजिए अब इस रस के अंदर चुटके बर नमक मिला ये और अपने चहरे पर जिस हिस्से प को काफी फायदा मिलेगा टेप नमबर फॉर है केले का छिलका अंचाहे तिलों से निजात पाने केले केले का छिलका भी काफी सहायक होता है केले के छिलके को अंदरूनी भाग से अपने तिल पर लगड़ने से भी वे तिल हलके पढ़ने शुरू हो जाते हैं टेप नमबर फाइब है स्ट्रोबेरी तिल हटाने के लिए स्ट्रोबेरी एक अच्छा उपाय है रात को सोने से पहले स्ट्रोबेरी का एक छोटा सा टुगडा काट ये और उसे अपने तिल पर रख लीजे और उसके बाद उसे बैंडेट या पर चोट पे लगाने वाले प्लास्टर की मदद से चिपका लीजे उसे राब भर ऐसे ही रहने दीजे और सुबर उटकर हटा लीजे अगर आप इस प्रकेरिया को महीने भर तक दोहराएंगे तो आपका दिल धीरे धीरे हलका पड़के गायब हो जाएगा सो फ्रेंट्स ये थे कुछ ऐसे घरेलू नुसके जिनका इस्तेमाल करके अब अपने चेहरे से अंचाहे दिलों को दूर कर सकते हैं इन सारे टिल्स को आजमाई और अपने व्यूस को हमाई साथ शेर करें